आज मैं आपको कोरोला गाड़ी की मिसिंग सी कारी है, इसको ख़त्म करने का तरीका बताऊंगा। काफ़ी सारे इश्यूज़ हो सकते हैं। एक फ्यूलिंग का जो मेन होता है, फ्यूलिंग हो गया या फ्यूलिंग मसला कारी या करंट मसला कार है, मगर उसमें देखना होता है कि फ्यूलिंग किस पर से मसला कारी और करंट किस पर से मसला कार है। तो इनमें से ये VVTi गाड़ियाँ या ये फाई इंजन है, इसमें सेंसर भी होते हैं जो कि सारा कुछ कंट्रोल करते हैं। उसमें बार बार चेक करेंगे किस चीज़ में मसला आ रहा है, क्यों कर रही है मिसिंग। अभी गाड़ी फील कर रहे होंगे हल्की हल्की बिग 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 इसका आवाज़ कर रही है। और अंदर ना तो कुछ चेक लाइट है और ना उसका फीलिंग आ रही है। रेस तो गाड़ी थोड़ी सी आवाज़ दे के क्या कह सकते हैं कि RPM ले रही है। तो अभी हम चेक करेंगे कि इसमें क्या इशू है, तो साथ साथ मैं बताता जाऊँगा। सलेंसर में फील हो रहा है बिग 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 आवाज़ कर रही है। मुझे फोकस करना था आगे लो। पहले तो ये ऊपर जो उसका प्लास्टिक कवर होता है, कैसेट कवर के ऊपर से खोलेंगे, 10 की पाना लगता है, चाबी लगती है। अभी गाड़ी पेट्रोल में भी मिसिंग कर रही है। गैस पे तो खैर कर ही रही है, पेट्रोल में भी थोड़ी सी मिसिंग है। जब आप उतारेंगे तो ये बीच में आपको खैर जो बंदा समझदार है तो समझ आ जाएगी। ये कॉइल्स लगी हैं जो करंट देती हैं और यहाँ पे ये इंजेक्टर्स लगे हैं। अब इसमें हम चेक करें किस सिलेंडर की वजह से किस सिलेंडर की वजह से गाड़ी जो है वो मिसिंग कर रही है। यहाँ से बार बार आप जो है इसकी वायर उतारेंगे। अभी ये उतारी गाड़ी में स्लो होगी, इसका मतलब ये है कि ये सिलेंडर और ये कॉइल ठीक जा रही है, ये भी ठीक है। इंजेक्टर ये उतारा, इस पर भी गाड़ी स्लो हो रही है। ये लगाएंगे फिर तेल लेंगे। ये भी सिलेंडर ठीक है। ये देखें, अभी आप ये सिलेंडर कॉइल मैंने डिस्कनेक्ट किया है तो गाड़ी में फ़र्क नहीं पड़ा। इसका मतलब ये है कि इस सिलेंडर में कोई इशू है, या तो करंट सही नहीं जा रहा या इसमें कूलिंग में इशू है। अभी ये वापस लगाएंगे, गाड़ी के अंदर में कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। आपको जब पता चल गया कि ये इस सिलेंडर में मसला है, उसके बाद आप देखेंगे कि इस मसला है क्या, क्यों कर रही है। तो या नीचे फ्यूल का होता है, इंजेक्टर लगा होता है, इसका भी उतार के देखेंगे फ्यूल इंजेक्टर तो मसला नहीं कर रहा। वैसे फ्यूल इंजेक्टर का मसला नहीं होगा क्योंकि गाड़ी गैस में मिसिंग कर रही है। फिर भी मैं आपको उतार के दिखाता हूँ, अगर उतर जाए तो। ये उतारा, इस पर भी कोई इतना फ़र्क नहीं आया। अभी इस कॉइल को डिस्कनेक्ट करें, इसको खोलें। हो सकता है ये कॉइल जो है वो करंट छोड़ गई हो। इसको चेक करने का तरीका भी बताऊंगा मैं आपको। ये देखें, ये आपको नज़र आ रहा है कॉइल जो है इस पे से करंट जो है वो लीक कर रहा है, यानी कि ये बाहर फेंक रही होगी, ये बाहर की बॉडी के साथ लग रही होगी। तो इसका तरीका यही होता है कि या तो इसकी रबड़ जो है बदला दें। अभी तो खैर मेरे पास घर में रबड़ नहीं है, तो इसका जुगाड़ यही करूँगा कि मैं इसके ऊपर टेप पेट दूँगा पतली सी, तो उससे ये कि मेरा काम चल जाए, गुजारा हो जाएगा। है तो जुगाड़ ही है, मगर ये है कि काम चलाता है वो। तो असल इसका हाल यही है कि इसकी रबड़ चेंज की जाए।
मगर ये कि अभी रबड़ नहीं है तो इसको जुगाड़ ही करना पड़ेगा। अभी ये वाली टेप मैं लाया हूँ, ये टेप इसमें से लाया हूँ, ये पतली होती है। दूसरी नीटो टेप या जिसको बॉल वाली टेप रहता है वो भी लगा सकते हैं, मतलब वो गर्म होकर नरम होकर वो ख़राब सी हो जाती है। तो इसको जिस जगह पे आप ख़राब था उस जगह पे हम टेप लगाएंगे। थोड़ा टाइट करके लगाइएगा क्योंकि फिर वो अंदर बिल्कुल नैरो उसका होल होता है तो वो नहीं जाएगी। ये अभी टेप लगा दी है हमने, उससे ये करंट लीक नहीं करेगा, बाहर छोड़ेगा नहीं। ये चेक करते हैं कि टेप काम करती है कि नहीं, तो वो भी लगाते साथ ही हमें पता चल जाएगा। अब जहाँ पे कॉइल वापस डालेंगे, हाँ अब ये देखें इंजन की आवाज़ आपको चेंज होती हुई नज़र आ रही होगी। इसका मतलब ये है कि गाड़ी के सिलेंडर पूरी वर्किंग कर रहे हैं, यानी कि कोई सिलेंडर मिस नहीं कर रहा। ये इसका जो नट काबला जो भी है ये इसको वापस लगाएं, 10 की चाबी से टाइट होगा। गाड़ी की आवाज़ बिल्कुल स्मूथ होगी, आप नोट कर रहे होंगे। काफ़ी सारी चीज़ें होती है, मेरा तो अभी खैर ये इशू था, मैंने आप लोगों के सामने ये बता दिया। अभी देखें गाड़ी में वो आवाज़ जो फर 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 आ रही थी वो भी ख़त्म हो गई, स्मूथ हो गया सलेंसर भी। ये अब आप देख रहे होंगे बिल्कुल स्मूथली गाड़ी जो है उठ रही, मगर चेक लाइट आ गई है। इसका तरीका जो है ये है कि वो भी मैं आपको बता देता हूँ। इतना मुश्किल तरीका नहीं है, इसके को काफ़ी सारे तरीके होते हैं इसके भी। एक तो सबसे आसान तरीका ये है कि इसकी आप बैटरी की वायर उतार के 10 सेकंड के लिए दोबारा वापस लगाएं तो वो ये कोड ख़त्म कर देगा। मगर अगर गाड़ी में कोई और फॉल्ट हो तो उसको ये ना कीजिएगा, क्योंकि वो फिर स्कैनर में नहीं आता कि गाड़ी क्या फॉल्ट देती रही है। तो अभी तो हमें पता है कि कॉयल उतारी थी, वो कॉयल का ही दे रहा होगा कोड, तो उस पर हम गाड़ी को बैटरी की वायर उतार के दोबारा लगाएंगे तो ये कोड भी ख़त्म हो जाएगा। वो भी मैं आपको बताता हूँ, करके दिखाता हूँ। अभी गाड़ी बंद करते हैं। ये अभी गाड़ी की बैटरी मैंने काफ़ी दिनों से खैर लॉकडाउन हुआ है खड़ी हुई गाड़ी, तो उसकी वो मैंने चार्जिंग पे लगाया था, उतारी। इस पर अमूमन 13 का लगता है, इस पर 10 का लगेगा। जो जैपनीज़ होते हैं उन पर 10 का लगता है।